एक नज़्म है, उन्वान है, जो भी था क्या थोड़ा था, कि अपने देश को रोते भी हो, चैन से पढ़कर सोते भी हो, अपने देश को रोते भी हो, चैन से पढ़कर सोते भी हो, अपने देश का गम कैसा है हंसते भी हो रोते भी हो। किसने कहा था हो यहां आकर तुम बस जाओ, यहां जब देश तुम्हारा अपना था, वो शहर तुम्हारा अपना था, वो गली तुम्हारी अपनी थी, वो मका पुराना अपना था, उस देश को फिर क्यों छोड़ा था, क्यों अपनों से मुंह मोड़ा था, सब रिश्तों को क्यों तोड़ा था। अरे जो भी था क्या थोड़ा था, और जब भी देसी मिलकर बैठे किससे फिर छिड़ जाते हैं, उन टूटी सड़कों के किस्से, उन गंदी गलियों के किस्से, उन गलियों में फिरने वाले उन सारे बच्चों के किस्से, औरंगी या तौरंगी के पानी के नलकों के किस्से, उन नलकों पर होने वाले उन सारे झगड़ों के किस्से, और नुक्कड़ वाले दरवाजे पर टाट के उस पर्दे के किस्से, उस पर्दे के पीछे बैठी उस सलबेली नार के किस्से, जिसकी एक नजर को तरसे उन सारे लड़कों के किस्से, झूठे किस्से सच्चे किस्से, प्यार भरे उस देश के किस्से, प्यार भरे उस देश को तुमने आखिर क्यों कर छोड़ा था, क्यों अपनों से मुंह मोड़ा था, सब रिश्तों को क्यों तोड़ा था, अरे जो भी था क्या थोड़ा था। और ये जो मिसरा है ये आप सबके लिए है, आप सभी के लिए, तमाम इमिग्रेंट्स के लिए है, कि तुम फूले नहीं समाए थे जब एम्बेसी से आए थे, तुम फूले नहीं समाए थे जब एम्बेसी से आए थे, हर एक को वीजा दिखाते थे और साथ ये कहते जाते थे, चंद ही दिनों की बात है यारो जब मैं वापस आऊंगा, साथ में अपने ढेर से डॉलर और पत्ता भी लाऊंगा। तुमने कभी ये सोचा होगा क्या क्या कुछ परदेश में होगा, अपने देश के होते सोते बेवतनी को रोते रोते देश को तुम परदेश कहोगे और परदेश को देश कहोगे, देश को तुम इल्जाम भी दोगे उल्टे सीधे नाम भी दोगे। अरे देश को तुम इल्जाम ना दो उल्टे सीधे नाम ना दो, देश ने तुमको छोड़ा था या तुमने देश को छोड़ा था, क्यों अपनों से मुंह मोड़ा था, सब रिश्तों को क्यों तोड़ा था, जो भी था क्या थोड़ा था। मुकर्रर के बजाय इसी किस्म की एक और नज़्म पेश कर देता हूं। वो भी सुन ले। अगले साल एक मैं वो सुना देता हूँ कि तुम फूले नहीं समाए थे जब एम्बेसी से आए थे, हर एक को वीजा दिखाते थे और साथ ये कहते जाते थे, चंद ही दिनों की बात है यारो जब मैं वापस आऊंगा, साथ में अपने ढेर से डॉलर और पत्ता भी लाऊंगा। तुमने कभी ये सोचा होगा क्या क्या कुछ परदेश में होगा, अपने देश को रोते रोते अपने देश को रोते रोते बेवतनी को रोते रोते देश को तुम परदेश कहोगे और परदेश को देश कहोगे, देश को तुम इल्जाम भी दोगे उल्टे सीधे नाम भी दोगे, देश को तुम इल्जाम ना दो उल्टे सीधे नाम ना दो, देश ने तुमको छोड़ा था या तुमने देश को छोड़ा था, क्यों अपनों से मुंह मोड़ा था, सब रिश्तों को क्यों तोड़ा था, अरे जो भी था क्या थोड़ा था। एक नज्म है, अब भी ऐसा होता होगा, तुम परदेश में रहने वालों तुम भी तो ये सोचते होगे देश में होता था जो कुछ, क्या अब भी ऐसा होता होगा, अब भी रोज स्कूल के बच्चे एक तराना गाते होंगे, हमदे गाई जाती होंगी, नाते पढ़ते जाते होंगे, छुट्टी या वक्फे की घंटी जब भी बजती होगी यारो चेहरे खिलखिल जाते होंगे, बच्चे शोर मचाते होंगे, बस्ते अपने हाथ में लेकर भाग के बाहर आते होंगे, और चूरन वाले छोले वाले ठेले लेकर आते होंगे, उन ठेलों से बच्चे अब भी आलू छोले खाते होंगे, एक पठा गुब्बारे वाला बंदूकें भी लाता होगा, हिंडोला भी आता होगा, मेला सा लग जाता होगा, अब भी ऐसा होता होगा। और ईद से पहले की रातों में मेहंदी अब भी लगती होगी, इससे पहले सुने कि और गली के लड़के वाले क्रिकेट बल्ला खेलते होंगे, एक किरमिस की गेंद से लोगों चौके छक्के लगते होंगे, ऊंचे घर की खिड़की यारो जब भी छन से टूटती होगी, बल्ले अपने हाथ में लेकर सब लड़के छुप जाते होंगे,
ऊंचे घर वाले से लोग लड़के अब भी जलते होंगे, ऊंचे घरवाली की जुल्फों पर वो अब भी मरते होंगे, पर्दा अब भी हिलता होगा, आंचल भी लहराता होगा, अब भी कोई दरवाजे पर छुपके छुपके आता होगा, अब भी ऐसा होता होगा। और इससे पहले की रातों में मेहंदी अब भी लगती होगी, चूड़ी वाले अब भी आकर अपने तख्त सजाते होंगे, कुछ यारों को लाते होंगे, चूड़ी भी पहनाते होंगे, हाथ में लेकर हाथ किसी का जुमले कसते जाते होंगे। और ईद जो आती होगी यारों, कुछ मेहमान आ जाते होंगे, लोग हमारे घर पर यारों मीठा खाने आते होंगे, धोबी भी आ जाता होगा, सक्का भी आ जाता होगा, ईदी लेने वालों का एक मेला सा लग जाता होगा, अब भी ऐसा होता होगा। और घर के दरवाजे पर जब भी आहट होती होगी यारों, माँ की नजरें उठती होंगी, बहना खुश हो जाती होगी, अब्बा भी अपने कमरे से उठकर बाहर आते होंगे, हर कोई ये सोचता होगा शायद बेटा आया होगा। छोटा भाई दरवाजे की कुंडी आकर खोलता होगा और गली में कुछ भी ना पाकर जाने क्या कुछ सोचता होगा, जाने कब तक रोता होगा, अब भी ऐसा होता होगा।